दोस्तों यहाँ ये लड़का कपड़े सिलाई की दुकान में आकर सिलाई मशीन का औजार से तार काट देता है। तब ये आदमी कहता है यार फिर से लाइट चली गई। फिर ये लड़का यहाँ पर आकर कहता है ईद की वजह से ये आदमी बहुत ही ज्यादा रेट से कुर्ता सिल रहा था। अब मैं भी देखता हूँ ये हमारा कुर्ता कैसे नहीं सिलता। इधर ये आदमी अपने मालिक से कहता मालिक लाइट नहीं गई, देखो पंखा चल रहा है। तब ये मालिक उनसे हाथ जोड़ कहता है भाई मेरी मशीन ठीक कर दो। फिर ये लड़का चुपके से कटे तार को फिर से जोड़ देता है। फिर ये मशीन की तार देकर समझ जाता है, लेकिन अब मालिक ने इनके साथ कुछ ऐसा किया जिसे देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। लेकिन उससे पहले राम का नाम लेकर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में राम मंदिर कहाँ है लिखकर जरूर जाना। फिर ये मालिक इनको पकड़कर खूब पीटता